गाइस पहले ये वीडियो देखिए फिर इसके कुछ फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक तेरी गली की लड़की चुपके से तेरे मुंह पे पात के चली गई। ये कौन सा दिल है बे? सेंधा नमक खा के जहरीली गैस छोड़ के चली गई। ये तो पदौड़ी निकली।